हेलो एवरीवन। तो आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे मसाला खिचड़ी बनाने, वो भी बहुत इजी पीजी तरीकों से। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को कुकर को गर्म करना है, उसमें तेल को भी गर्म करना। उसके बाद हम लोग प्याज सब्जी को कट करेंगे। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना, मुझे हड़बड़ था तो मैंने ऐसा किया। आप लोग अपनी सुविधा अनुसार काम करो। उसके बाद कुकर में लेंगे हम लोग प्याज, टमाटर और बाकी जितना सब्जी है। फिर डालेंगे नमक, हल्दी, थोड़ा सा मसाला, घर वाला मसाला या मैगी मसाला जो आपका मर्जी वो डाल लो। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है चावल और थोड़ा सा दाल उसमें मिक्स है। फिर इसको 2-3 पानी से धो लेंगे और धोने के बाद इसको वापस कुकर में डालेंगे। और मैंने यहाँ अरवा चावल का यूज़ किया जो कि बहुत जल्दी से बन जाता है एक ही सीटी में। और फिर पानी में जैसे ही बॉयल आ जाए हम लोग लगाएंगे 1 सीटी और तड़का का तैयारी कर लेंगे जब तक, जिसमें डालेंगे तेल, मिर्ची, जीरा